कहने लगे सर कंपनी वालों ने मेरा फ़ोन तक उठाना बंद कर दिया। क्या मतलब कंपनी ने पूरा जोर लगा लिया लेकिन उनकी समझ में नहीं आया फॉल्ट। कुछ भी मारो अब बंद भी नहीं होगा। दोस्तों ये पार्सल आया बाय मेरे पास और इसे वापस जाना है अमेरिका। ये मेरे पास पंजाब से आया है, अब ये रिपेयर होने के बाद जाएगा अमेरिका यानी यूएस से जाएगा। ये पर्चा मैंने इसलिए लगाया ताकि कस्टमर की आइडेंटिटी रिवील ना हो दोस्तों, इसलिए मैंने पर्चा लगाया क्योंकि प्राइवेसी का भी ध्यान रखना होता है। तो दोस्तों इसके अंदर सारेगामा कारवा पंजाबी इसके अंदर है, जो कि कस्टमर ने बोला है कि मैंने सर कई जगह इसको दिखा लिया, ये कंपनी में चला गया, दिल्ली के ऑफिस में चला गया, मुंबई के ऑफिस में चला गया और सब जगह से ये निराशा के साथ वापस आया, यानी कि ये रिपेयर नहीं हुआ है। जब से कस्टमर ने खरीदा तब से कस्टमर इससे परेशान है। तो YouTube पर मेरी वीडियो देखने के बाद उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया और ये सेट मेरे पास फॉरवर्ड किया और इसे अमेरिका जाने के लिए दोस्तों इसके अंदर कुछ मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी ताकि ये बाय एयर जा सके। तो दोस्तों उसमें क्या क्या सावधानियां बरतनी है अगर इसी प्रकार का कोई काम आपके पास आता है, क्योंकि दोस्तों हवाई जहाज के अंदर लिथियम बैटरी वाला कोई भी प्रोडक्ट नहीं जा सकता, ये आप ध्यान रखेंगे। तो बिना बैटरी के हमें इसको बनाना है और बिना बैटरी के ही इसको उन्होंने वहाँ चलाना है। तो साथियों मेरा नाम है ओम प्रकाश और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल ओपीएल इलेक्ट्रॉनिक्स। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की वीडियो स्टेप बाय स्टेप। तो इसको खोल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों इसमें निकला है ये सारेगामा कारवा। आप देखते हैं ये कौन सा मॉडल है दोस्तों। बिल्कुल दोस्तों सेट तो बिल्कुल नया सा ही लग रहा है क्योंकि कस्टमर ने यूज़ ही नहीं किया, क्योंकि जब से लिया तब से ख़राब है। तो स्टेप बाय स्टेप शुरू करते हैं दोस्तों। इसका मॉडल नंबर है सारेगामा कारवा SC04। तो सबसे पहले इसको मैं ऑन करके देख लेता हूँ। ऑन नहीं है, हाँ दोस्तों आया सारेगामा कारवा लोडिंग आया। उन्होंने बोला है सर इसके अंदर जो है ना सारेगामा कारवा तो चलता नहीं, कभी कभी हैंग हो जाता है, अटकता है, उल्टे संत सरन जो जन पर इसमें पार्ट है दोस्तों। सो जन उदरन हार संत की निंदा नान का। और जो है उनकी मैंने पिक्चर देखी थी वो मुझे खुद भी संत जैसे ही नज़र आ रहे थे। अब भी देखते हैं इसके अंदर आर्टिस्ट में देखते हैं दोस्तों। तो साथियों सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। देखिए यहाँ लगा है माइक्रो USB वाला चार्जर और ये सारे खोलने के बाद इसके सारे पेज खोलते हैं। देखिए दोस्तों इसमें लगी है बैटरी। तो सबसे पहले तो हमें ये बिना बैटरी के ही इसको ऑन करना है, तो उसका भी मैं उपाय बताऊंगा दोस्तों बिना बैटरी के कैसे सेट को चलाना है। ये कनेक्टर यहाँ से निकाला मैंने। थोड़ी देर के लिए मैं दोस्तों इसको खोल लेता हूँ बोर्ड, तो ताकि मैं आपको समझा सकूँ आसानी पूर्वक। देखिए दोस्तों यहाँ की वायर भी नहीं है। अच्छा ये सब डायरेक्ट किया हुआ है मामला। ओहो ये काफ़ी बार रिपेयर हो लिया दोस्तों। ये बोर्ड भी चेंज कर दिया कस्टमर का, ये भी चेंज कर दिया। अभी देखते हैं ये रिपेयर है चेंज है क्या है, देखते हैं। बैटरी भी खोल लेते हैं क्योंकि अब इनको बैटरी की ज़रूरत नहीं है। तो इन सारी चीज़ों को संभाल के रखता हूँ मैं। इस पेज को इसमें लगा देता हूँ, हमारे किसी काम का नहीं है। चाहे तो वहाँ अमेरिका में वो इसके अंदर बैटरी लगा सकते हैं कभी भी। ये वायर दोस्तों इसकी हालत कुछ गंदी सी लग रही है। ये देखिए दोस्तों सेट चालू हो चुका है, लेकिन शोर कैसे आ रहा है, जैसे FM का शोर आ रहा हो इस प्रकार से इसके अंदर शोर आता है। और थोड़ी देर बाद सेट बंद हो जाएगा, फिर दोबारा रीस्टार्ट हो जाएगा। देख रहे हो ना कितना शोर मच रहा है। देखिए बंद हो गया, लोडिंग लिखा आ गया। ये इसकी प्रॉब्लम है दोस्तों और ये कंपनी वालों से भी सॉल्व नहीं हुई है। तो स्टेप बाय स्टेप हम इसको रिपेयर कर रहे हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या फॉल्ट है। तो सबसे पहले मैं इसको, देखिए लोडिंग लिखा आ रहा है भी इसके अंदर दोस्तों। इसके माइक्रो स्विच साइड वाले स्विच जो हैं ये वाले, ये भी सही तरह काम नहीं करते, ये बटन भी सही तरह काम नहीं कर रहे और ये भी, इसमें भी थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस है। तो दोस्तों मैं इसके सारे स्विचेस को चेंज कर दूंगा ताकि हमें इन फ्यूचर कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि सेट जाना है आउट ऑफ इंडिया और ये जितने भी कंट्रोल हैं सबको मैं एक बार चेक करूँगा। तो आपने भी दोस्तों अगर कोई भी स्विच आपका दिक्कत कर रहा है, एक बार में फंक्शन काम नहीं करता, तो आपने स्विचेस को चेंज कर लेना। मैक्सिमम 2 बार के अंदर ये स्विच काम कर जाना चाहिए। तो दोस्तों इसके अंदर बैकग्राउंड में म्यूज़िक चल रहा है, मैं इसको ऑफ़ करूंगा क्योंकि ज़रूरत के हिसाब से, क्योंकि आपको तो पता ही है आजकल कॉपीराइट स्ट्राइक बहुत ज़्यादा आ रही है चैनलों पर। तो अभी मैंने ऑडियो बंद की हुई है। अब जब मैं इसको रिपेयर करूंगा तो बहुत कम समय के लिए आपको ऑडियो सुनाऊंगा जब फॉल्ट आ रहा होगा, बाकी मैं ऑडियो म्यूट करूंगा। आप अभी गाना सुनिए, देखिए ध्यान से सुनेंगे और जब मैं टेस्टिंग करूंगा उस टाइम पे फॉल्ट आएगा ही। मल्टीमीटर को दोस्तों 20 वोल्ट DC की रेंज में रखा हुआ है मैंने, आप देख रहे हैं। अब देखिए दोस्तों मैं अब नापता हूँ इसके अंदर वोल्टेज। देखिए दोस्तों यहाँ पे देखेंगे वोल्टेज कितनी है, 3.7, 3.7, 3.9 और यहाँ देखिए दोस्तों यहाँ पर है
5.78 वोल्ट। लेकिन दोस्तों यहाँ 5 वोल्ट से ज़्यादा हमें नहीं मिलनी चाहिए, वोल्टेज मिल रही है हमें कुछ अधिक यहाँ पर। वोल्टेज आवाज़ खोलता हूँ, देखें फॉल्ट आ गया ना। यही चीज़ मैं आपको दिखाने वाला था। इसमें क्या हो गया, जैसे ये सोल्डरिंग ना दोबारा इस आईसी पे हम दोबारा सोल्डरिंग करेंगे, फिर उसके बाद हम सारे कंपोनेंट इसके चेक करने वाले हैं। बैटरी हमने हटा दी है और पावर भी निकाल देते हैं, ठीक है। पूरे सेक्शन को रीसोल्डर कर दिया दोस्तों। अब मैं एक बार नापता हूँ वोल्टेज। जलियांवाला बाग के दुकान तो बाद हरमंदिर 57 है, देखते हैं दोस्तों। अभी भी साथियों सोल्डरिंग वगैरह करने के बाद फिर भी हमारी वोल्ट 5.7 वोल्ट ही आ रही है। तो अब मैं ये आईसी को यहाँ से रिमूव करूँगा और फिर मैं इसको चलाने का आपको तरीका बताऊँगा, जुगाड़ बताऊँगा दोस्तों, जो कि हमें इस सर्किट को बाईपास करना होगा। या तो ये आईसी लेके आते हैं या फिर इस सर्किट में फॉल्ट ढूंढेंगे, क्योंकि सारे कंपोनेंट को रीसोल्डर हमने कर लिया तो उसके बावजूद भी कोई भी काम हमारा नहीं बना है। तो अब हम क्या है, इसको डिस्कनेक्ट करते हैं, पहले बैटरी हटा देते हैं और अपना चार्जर हटा देते हैं और इस वाले आईसी को यहाँ से करेंगे दोस्तों हम रिमूव। या तो एसएमडी से कर लेते हैं या फिर सोल्डरिंग आयरन से। मैं देखता हूँ दोस्तों, पहले सोल्डरिंग आयरन से करने का प्रयास करूँगा, फिर बाद में अगर नहीं होगा तो एसएमडी का यूज़ करेंगे हम। पहले देखिए दोस्तों, इस प्रकार के आईसी को रिसोल्डर करने के लिए क्या निकालने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें डाली हमने फ्लक्स, लिक्विड फ्लक्स, ये आयरन लिया अपना। इस बीच में दोस्तों मैंने सारे कनेक्शन हटाए हुए हैं, बैटरी वगैरह सब हटाई हुई है। कई बार दोस्तों आईसी के नीचे भी चिपका हुआ होता है, सोल्डरिंग हुई होती है, अगर वो हुआ तो वो एसएमडी से ही निकलेगा। तो मैं एसएमडी लेकर आता हूँ, एसएमडी से इसको निकालता हूँ फिर। तो साथियों ये ले ली मैंने अपनी एसएमडी मशीन और अब इसको करता हूँ मैं आईसी को बाहर करता हूँ, क्योंकि दोस्तों मेरी एसएमडी मशीन में थोड़ा पंप आवाज़ करता है तो नॉइज़ आएगी, तो उसका आपने थोड़ा मैनेज कर लेना है। ये मशीन ऑन की मैंने, थोड़ी देर हीट होने देंगे दोस्तों, हीट देखेंगे। जैसे हमारी हीट हमारे कंपोनेंट के हिसाब से हो जाएगी, हम इसका यूज़ करना शुरू कर देंगे। देखिए दोस्तों नीचे से भी ये चिपका हुआ था। इसको करते हैं ठंडा फटाफट से दोस्तों। बाकी दोस्तों आपने बोर्ड बाहर निकाल कर ही काम करना है, क्योंकि सेट प्लास्टिक का है ना, तो कोई नुकसान ना हो, ठीक है। तो साथियों इस पोजीशन में हम सेट को ऑन करके देखेंगे, क्योंकि हमने आईसी निकाल दिया है। ये सिर्फ बूस्टर था, मतलब वोल्टेज को करता था बूस्ट, तो ये हमने निकाल दिया। अब हम अपने सेट को ऑन करते हैं, फिर देखते हैं हमारा फॉल्ट ठीक हुआ है या नहीं हुआ। सबसे पहले मैं बैटरी लगाता हूँ यहाँ, और देखिए वो वोल्टेज जो है वो अब 3.7 वोल्ट पर लिमिट हो गई होगी। और चार्जर भी ऑन कर दिया मैंने, और मैं वोल्टेज नाप के दिखाता हूँ पहले आपको। सेट ऑन हो गया दोस्तों, 3.5 वोल्ट दोस्तों, देख रहे ना। थोड़ी देर सेट को ऑन होने देते हैं। जहाँ से चले थे वहीं आ गए दोस्तों। इसके अंदर कोई ड्राई कनेक्शन भी है, वोल्टेज का फॉल्ट तो था ही था इसके अंदर, जो वोल्टेज वाली प्रॉब्लम थी, जो मेन प्रॉब्लम आ रही थी वो ड्राई भी है इसके अंदर। तो अब क्या करेंगे दोस्तों, हमें करना होगा इस बोर्ड को बाहर और फिर इसको एसएमडी से करना होगा रिसोल्डर। लेकिन उससे पहले एक पॉइंट मैं आपको बता दूं, ये जो अपने क्रिस्टल लगे हुए ना, 1 2 ये दोनों क्रिस्टल लगे, इन दोनों को रिसोल्डर कर लेते हैं एक बार। कई बार ये भी ख़राब हो जाते हैं दोस्तों, लूज़ हो जाते हैं या ख़राब हो जाते हैं। पहले हम इसको रिसोल्डर कर रहे हैं एक बार। ये लिए मैंने सोल्डरिंग आयरन, सोल्डरिंग फ्लक्स लेते हैं और दोनों पॉइंट्स पर सोल्डर कर देंगे। अब दोबारा से ट्राई करते हैं, दोबारा से टेस्ट करेंगे दोस्तों। ऑन किया, सेम सेम सेम। दोस्तों लगता है हमारा मेमोरी कार्ड छोड़ रहा होगा, तो मैं इसको यूएसबी पे ले जाता हूँ या एफएम पे ले जाता हूँ एक बार।
ये ब्लूटूथ हो गया। अभी देखते हैं, नहीं हो रहा दोस्तों। अभी लगता है दोस्तों ये हमारा मेमोरी कार्ड वाले पोर्शन में ही फॉल्ट हो सकता है दोस्तों। तो अभी मेमोरी कार्ड को हम करेंगे रीसोल्डर। सबसे पहले इस सारे कनेक्शन को हटाया दोबारा, इस वाले पार्ट को देखिए, ये जो होल्डर है ना अपना कार्ड होल्डर, इसको रीसोल्डर करेंगे दोबारा से। देखिए जरा, ये जो रेयर फॉल्ट होते हैं ना दोस्तों, ये आदमी को नचा देते हैं। अगर ज़्यादा दिक्कत लगी तो दोस्तों हम इसका कार्ड निकाल के इस कार्ड होल्डर को भी चेंज कर सकते हैं। अभी टेस्ट करते हैं दोबारा। लौट के बुद्धू घर का है दोस्तों, जहाँ से चले थे वहीं पहुँच गए। अब मैं इसका फाइनली आपको लास्ट जुगाड़ है वो बता रहा हूँ। अब हम इस बोर्ड को निकालेंगे, वॉश करेंगे, डिस्प्ले हटाएंगे और इस पूरे बोर्ड को रीसोल्डर करेंगे और कोशिश करेंगे कोई हमें इसके अंदर कोई शॉर्टिंग वगैरह दिख जाए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इस बोर्ड को हटा रहा हूँ बिल्कुल, और इसको कर देते हैं बाहर। और जैसा कि हमने बताया था, इनकी सारे स्विचेस वगैरह भी मुझे चेंज करने हैं, एक बार में काम करें। ये इसका ये बोर्ड खोल रहा हूँ साइड वाला, ये बोर्ड आ गया बाहर। स्पीकर वगैरह हटाए दोनों यहाँ से, ये एंटीना, ठीक है दोस्तों। ये 2 पेज दोस्तों डिस्प्ले की है, ये डिस्प्ले के दोनों पेजों को खोल लेंगे हम। फाइनली दोस्तों मैं चाहता तो डायरेक्ट इसको इसी पॉइंट पर पहुंच सकता था, लेकिन मेरा मकसद है आपको नए नए तरीके बताना और क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं वो भी आपको समझाना। देखिए दोस्तों, इसका भी जैक नहीं है, डायरेक्ट पिन इसमें लगाई हुई है। क्योंकि कई बार देखिए पंजाबी ओके 30/5/2024, ठीक है दोस्तों, इस पर लिखा है पंजाबी ओके 30/5/2024, मतलब 5वें महीने 2024 में भी ये रिपेयर हो चुका है। लगभग 1 साल हो चुकी है दोस्तों, आज 2025 चालू हो चुका है। तो यानी ये जो सज्जन है कितने दिनों से परेशान रहे होंगे। देखें ये स्विच वैसे इन्होंने चेंज किए हुए हैं कंपनी ने, लेकिन हम देखते हैं। देखिए दोस्तों बोर्ड पे कितना काम किया गया है। पहले हम दोबारा से इसको वॉश कर रहे हैं और फिर इसको करेंगे रीसोल्डर। पहले मैं दोस्तों एक नज़र मार लेता हूँ, कोई कंपोनेंट मुझे ख़ास तौर पे अगर ख़राब दिख जाता है तो उसको भी हम चेंज कर देंगे दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों वॉश करने से पहले अपना मेमोरी कार्ड इसमें से निकालेंगे, इसको सेफ जगह रखेंगे। अब लेंगे दोस्तों अपना क्लीनर, ये मैंने थिनर ले लिया है, थोड़ा सा थिनर इस पर डाला बोर्ड पर और इसको करेंगे वॉश। पूरा ही वॉश कर लेंगे दोस्तों, अच्छी तरीके से इसको धो लेंगे बोथ साइड से। अगर दोस्तों धोने से और रीसोल्डर करने से ठीक हो जाता है तो ठीक है, अच्छी बात है, नहीं तो हम इसके दोनों क्रिस्टल्स को चेंज करके देखेंगे। इस प्रकार दोस्तों मैं थोड़ा इसको वॉश कर लिया है और इसको अभी सुखा लेते हैं अपने हॉट एयर गन से। एयर ब्लोअर से सुखाने के बाद दोस्तों अब क्या करेंगे, हम इस पर डालेंगे लिक्विड फ्लक्स। जैसा कि मेरे पास आपको पता ही है लिक्विड फ्लक्स का मैं यूज़ करता हूँ। तो लिक्विड फ्लक्स जो है जिन जिन डिपार्टमेंट मतलब जिन जिन सेक्शन में हमें रिसोल्डरिंग करनी है, जैसे बस मैं दोस्तों पूरे ही बोर्ड में एक तरह से रिसोल्डरिंग करने वाला हूँ। तो अपने ये एसएमडी को किया ऑन और इस सारे कंपोनेंट को रिसोल्डर करने के बाद हम इसको दोबारा एक बार वॉश करेंगे और फिर एयर ब्लोवर से इसको सुखा लेंगे दोस्तों, या अपने हॉट एयर गन से भी इसको हम सुखा सकते हैं। तो पहला प्रोसेस, पहले इसकी हम सोल्डरिंग को रिसोल्डर करेंगे हॉट एयर गन से यानी एसएमडी मशीन से। टेम्परेचर देखेंगे दोस्तों इसको चलाने का एक प्रोसीजर होता है कि अपनी कोनी टेबल पे टिकाइए और फिर ऐसे इसको कीजिए ताकि आपके किसी पार्ट के ऊपर आपकी ये नोज़ल टच ना हो, आपके किसी भी एसएमडी पार्ट के ऊपर इसकी नोज़ल टच ना हो। ये तो कई बार क्या होता है दोस्तों, नोज़ल टच होने से हमारा कंपोनेंट हिल जाता है। अब दोस्तों अपना सेट लेंगे और दोबारा से इसके ऊपर कर देंगे जल्दी फिट, ताकि हम आसानी से टेस्ट कर सकें। तो इसको जल्दी में फिट कर लेता हूं दोस्तों, एक ही पेच लगा लेता हूं। कार्ड इसके अंदर लगा देंगे और दोस्तों मैं अपनी बैटरी से टेस्ट कर रहा हूँ। ये कार्ड लगा है और करते हैं ऑन। तो दोस्तों ये फॉल्ट जो है क्रिस्टल के होने की चांसेस हैं।
अब मैं दोस्तों ये दोनों क्रिस्टल लाकर चेंज करता हूँ। क्रिस्टल चेंज करने के लिए हम यूज़ करेंगे SMD का, या फिर आप 2 सोल्डरिंग आयरन की सहायता से इसको आसानी से निकाल सकते हैं। फिलहाल मैं SMD से इसको निकालने वाला हूँ। पावर वगैरह हटा लेंगे दोस्तों। लिक्विड फ्लक्स ली मैंने, SMD को गर्म होने देंगे अच्छी तरह। तो साथियों फाइनली मैंने इसका क्रिस्टल डाल दिया है। जो ख़राब वाला था उसमें मैंने रेड मार्क कर दिया, ये देखिए। और इसको चलाकर भी मैंने चेक कर लिया है। हम पहले ब्रश से मारते तो झूं जहाँ करने लग जाता था ना, वो अब नहीं कर रहा। तो मैं सिर्फ आपको थोड़ी देर के लिए सुनाऊंगा क्योंकि कॉपीराइट का इशू होता है दोस्तों। देखिए ऑन करूँगा और फिर मैं आपको ये चेक कराता हूँ। मैंने बटन दबाया ये वाला और स्विच हो गया चालू ये वाला। तो यानी ये खराबी जो है इन स्विचेस की वजह से आती है। तो इन सारे स्विचेस को भी मैं चेंज कर लेता हूँ। और देखिए ये बटन दबाया, ये 2 बार में हुआ दोस्तों। अब जैसे मान लीजिए मैं ये दबाता हूँ, देखिए ये नहीं काम कर रहा, अब हट गया। तो यानी ये स्विच हमें चेंज कर लेने। अब देखिए 3-4 बार में ये काम कर रहा है। अब सारे काम कारवां ये चल गया एक बार में, लेकिन यहाँ देखिए यहाँ गड़बड़ हो रही है, ठीक है ना। तो इन सारे स्विचेस को मैं चेंज कर लेता हूँ। देख रहे हैं दोस्तों, इसके जैक वैक सब कंपनी ने निकाल रखे हैं। मतलब कंपनी ने पूरा जोर लगा लिया, लेकिन उनकी समझ में नहीं आया फॉल्ट। क्योंकि दोस्तों आजकल टाइम कोई नहीं लगाना चाहता, तुरंत पैसे चाहिए, टाइम नहीं लगाएंगे। देख रहे हैं क्या हालत है बोर्ड की। अब इसी को देखिए मैं निकाल रहा हूँ। यहाँ देखो सॉकेट होती है पूरी, तो मैं देखता हूँ सॉकेट का इंतजाम करता हूँ, इसकी सॉकेट भी लगा दूंगा। क्योंकि बाय कोरियर जाएगा, बाय एयर जो US पहुँचेगा, कहीं अटकने पटकने में सारा जैक को हिल गया ना तो सेट ही बंद हो जाएगा। इसलिए मैं इन सारी चीज़ों को, जैसे ये सॉकेट नहीं है इसका भी पूरा करूँगा, यही पूरा करूँगा दोस्तों, ठीक है। क्योंकि हमें दोस्तों काम करना है क्वालिटी के साथ। तो बढ़ते हैं अपने अगले कदम की ओर। ये सारे स्विच में चेंज कर लेता हूँ। तो साथियों ये लेंगे हम सोल्डरिंग पेस्ट, और ये हैं दोस्तों सारे कारवा के माइक्रो स्विच जो कि इस बोर्ड में हम लगाएंगे। सबसे पहले साथियों क्या करना है आपने, सबसे पहले सोल्डरिंग पेस्ट लेंगे और इन चारों स्विचेस के ऊपर लगा देंगे। और लेंगे दोस्तों अपना एक आयरन, हाई वाटेज का सोल्डरिंग आयरन, जैसा कि ये है, ये 30 वाट का सोल्डरिंग आयरन लिया मैंने। चेक करेंगे दोस्तों, आयरन तेज़ गर्म होना चाहिए। जैसे मैंने सोल्डर पिघाला ऐसे ही सोल्डर पिघलना चाहिए। और दोस्तों इसकी जो चारों पिनें हैं, इसको एक ही बार में हमें हीट अप करना है, यानी सोल्डर इन चारों पिनों पर एक साथ अप्लाई कर देना है। तभी हमारी ये स्विच जो आराम से निकलेगा दोस्तों। इस प्रकार से आप निकालते जाएंगे चारों को। इसमें दोस्तों SMD का भी इस्तेमाल कर सकते थे हम, लेकिन इसमें क्या है, LED लाइटें लगी होती हैं। SMD के इस्तेमाल से वो लाइटें जो हैं ख़राब होने के चांसेस हो जाते हैं दोस्तों। जो ब्लू कलर की LED लगी है ना दोस्तों, वो ख़राब हो जाती है, ठीक है। चारों बटन लग गए, निकल गए। अब दोस्तों करेंगे इसको डिसोल्डर। आप तो या तो डिसोल्डरिंग वायर से कर लीजिए या डिसोल्डरिंग पंप से कर लेंगे। मैं दोनों चीज़ें दिखा देता हूँ आपको। तो दोस्तों ये है डिसोल्डरिंग पंप और ये है डिसोल्डरिंग वायर। तो सबसे पहले डिसोल्डरिंग वायर का इस्तेमाल करेंगे दोस्तों। डिसोल्डरिंग के लिए भी क्या है, आपको आयरन भी वही 30-35 वाट का यूज़ करेंगे। पहले इस प्रकार देखेंगे खाली होती है नहीं होती। देखिए दोस्तों खाली हो गया। कुछ कुछ जगह पे दोस्तों हमें पंप का इस्तेमाल भी करना पड़ता है। सोल्डर ज़्यादा होता है तो फिर दिक्कत होती है। देखिए कुछ कुछ हिस्सा खाली हो गया। जब खाली नहीं होगा तो हम पंप का इस्तेमाल करेंगे। अभी फ़िलहाल हम डिसोल्डरिंग वायर से कर रहे हैं। जो नहीं होगा खाली उसका भी तरीका बताऊँगा दोस्तों, कैसे खाली होगा वो। ये तो सोल्डर अच्छा है ना दोस्तों। डिसोल्डरिंग अगर करनी हो तो आप अपना नया सोल्डर उसमें लगा दीजिए, तो भी जल्दी से डिसोल्डरिंग हो जाती है। देख रहे हैं, देख लेते हैं दोस्तों हमारे सारे होल खाली हुए हैं या नहीं हुए। इस प्रकार दोस्तों ये हमारे सारे होल खाली हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों आपको मैं डिसोल्डरिंग पंप के बारे में भी बता दूं। जैसे कि मान लीजिए सोल्डर ये नहीं निकल रहा है, तो कैसे करेंगे आप। सबसे पहले ये मान लीजिए सोल्डर फंसा हुआ और निकल नहीं रहा, आपने क्या करना है, सोल्डरिंग पंप लेना है। थोड़ा जूम आउट करते हैं। सोल्डरिंग पंप लेंगे, पॉइंट पर लगाएंगे आयरन की टिप, ऐसे प्रेस करेंगे सोल्डरिंग पंप को। तैयार हो गया सोल्डरिंग पंप, और ऐसे खाली हो गया ना एक बार में। इसी प्रकार से आपने डिसोल्डरिंग पंप से डिसोल्डरिंग कर लेनी है और अपने इस बोर्ड को खाली कर लेंगे। अब दोस्तों कोई भी कंपोनेंट लगाने से पहले क्या करेंगे आप, इसको करेंगे सरफेस को साफ़। उसके लिए यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों मैं ये थिनर लगाया कपड़े पे, और देखिए
इस प्रकार से आपने साफ़ कर लेना है। टूथ ब्रश या किसी भी ब्रश की सहायता से भी साफ़ कर सकते हैं और ऐसे भी साफ़ कर सकते हैं। देखिए अब देखिए ये छेद होगा दोस्तों बंद है। देखिए हम दोबारा से ट्राई करेंगे इस छेद को खोलने के लिए। खुल गया ना एक बार में। इस प्रकार से डिसोल्डरिंग पंप से भी काम कर सकते हैं आप। और जैसे कि ये मैंने बोर्ड लिया और साफ़ कर लेता हूँ थोड़ा सा थिनर लेकर। अब करेंगे साथियों इसके ऊपर हम सोल्डरिंग। सबसे पहले इस बोर्ड को निकालते हैं और यहाँ से देखते हैं दोस्तों, अगर यहाँ से कुछ गंदा हो रहा तो दूसरी साइड से भी हमें साफ़ कर लेना है। उसी प्रकार से ये अपना बोर्ड साफ़ करने के बाद अब लेते हैं साथियों अपने माइक्रो स्विच, जो कि इसमें लगाने हैं हमें। 4 माइक्रो स्विच ले रहा हूँ। इसकी सोल्डरिंग करेंगे और बड़े ध्यान से देखेंगे दोस्तों। अब जैसे कि दोस्तों ये माइक्रो स्विच हमें इसके अंदर लगाना है, तो क्या करना है, सबसे पहले इसके ऊपर हमें कर लेनी है पेस्ट। पहले सारे स्विचेस के ऊपर पेस्ट लगाता हूँ। पेस्ट लगाया और 1 बाय 1 इसके अंदर इसको कर देंगे इंसर्ट। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा सोल्डर रह गया ना, यहाँ दिक्कत हो रही है हमें, क्योंकि ये डबल साइडेड पीसीबी है ना दोस्तों। इसमें क्या है, डिसोल्डरिंग पंप डिसोल्डरिंग वायर दोनों का यूज़ करना पड़ता है। मैं आपको ये 2 स्विच लगा के दिखा रहा हूँ और देखेंगे किस प्रकार से लगाएंगे हम। दोस्तों स्विच को हमें सीधा रखना है। मान लीजिए कहीं हिल गया हमारा स्विच, टेढ़ा हो जाए तो एक बार इसको इस प्रकार से दबा के दोबारा सोल्डरिंग करनी है। देखिए हल्का सा सेट हुआ स्विच। इसी प्रकार से यहाँ भी, बल्कि होना तो ये चाहिए दोस्तों एक ही बार में स्विच हमारा लग जाए। तो पहले हम एक पिन को एडजस्ट करेंगे, फिर बाकी पिनों को सोल्डर करेंगे। और ये 2 स्विच भी मैं लगा लेता हूँ। इसमें दोस्तों दोनों पिनों में एक एक थोड़ा थोड़ा सोल्डर बच रहा है, तो डिसोल्डरिंग वायर लेता हूँ। ये ली मैंने डिसोल्डरिंग वायर और यहाँ ये हो गया बाहर। ये हो गया बाहर। अब देखिए बड़े ध्यान से देखेंगे। इस प्रकार से दोस्तों आप एकदम सुंदर सोल्डरिंग कर सकते हैं। अब कर देंगे बाकी पिनों पर सोल्डरिंग। अब दोस्तों अपना ये बोर्ड इसके अंदर लगा के कर लेते हैं टेस्ट। देखिए इसका क्योंकि कनेक्टर हटा हुआ है दोस्तों, तो इसका बीच का जो कनेक्टर का सॉकेट होता है वो तो नहीं मिला। इसको हम क्या है ग्लू से चिपका देंगे, तब भी कोई ऐसी बात नहीं होगी। ठीक है, ये ऑन हो गया। देखिए लोडिंग हो रहा है। सारेगामा कारवा की ब्लू लाइट इसकी ऑन हो चुकी है। अब देखिए ये बटन दबाया तो यही चालू हुआ ना, USB कनेक्ट लिखा आ गया ना। और ये लोडिंग FM और ये क्या है, ये ब्लूटूथ मोड, ब्लूटूथ FM USB और सारेगामा कारवा। ये दोबारा दबाया USB आ गया और ये सारेगामा कारवा। देखिए दोस्तों इसमें क्या है, अगर आप USB चलाते हैं ना, पेन ड्राइव पीछे वाले सॉकेट पे पेन ड्राइव लगाते हैं, तो जो भी सॉन्ग्स होंगे, जो भी ट्रैक होगा वो यहाँ लिखा हुआ भी नज़र आएगा। आप आसानी से उसको पढ़ भी सकते हैं। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। ये देखिए दोस्तों अपना मेमोरी कार्ड लिया और इसके अंदर मैंने लगाया, रीड कर रहा है, लोडिंग लिखा आ गया। देख रहे हैं दोस्तों, ग्लू गन से मैंने सारे के सारे जितने भी पॉइंट थे ना, इन सब पे ग्लू लगा दिए, जो भी सॉकेट हमारा लगा हुआ है, ताकि हमारा कोई सॉकेट हिल के लूज़ ना हो। इसलिए मैंने इन सबको ग्लू कर दिया है। तो साथ ही बिना बैटरी के मैंने लगभग 2 घंटे चला के देख लिया और एकदम कंटिन्यू एकदम बढ़िया चल रहा है। अब देखिए दोस्तों अब हमें करना क्या है, जैसा कि हमारी बात हुई थी कस्टमर से, स्विच हमने चेंज कर दिए, इसके मेमोरी कार्ड के जो होल्डर है उसके सारी सोल्डरिंग कर दी, पूरा बोर्ड वॉश करके इसको रीसोल्डर कर दिया। और अब इसको डायरेक्ट बिजली से चलने वाला बनाना है हमने विदाउट बैटरी। तो दोस्तों और इसका टाइप C का सॉकेट भी हम इसके अंदर लगा देंगे। तो दोस्तों अब हमें करना है इसको फिट। पहले अपना बोर्ड देख लेंगे दोस्तों। हमारा बोर्ड एकदम साफ़ सुथरा है, बिल्कुल बढ़िया है। इसके अंदर बोर्ड को करेंगे सेट। ये निकालेंगे जैसे हमने निकाला था एज इट इज़, इस बोर्ड को उसके अंदर कर देंगे फिट। और अगर कोई निशान वगैरह इसके अंदर आ रहा हो, कोई डस्ट वगैरह हो, तो उसे आप साफ़ कर लेंगे, नहीं तो हमें स्क्रीन पर नज़र आएगा दोस्तों। इसी प्रकार से इसको भी साफ़ कर लेता हूँ मैं और फटाफट से इसका बोर्ड में फिट कर लेता हूँ। सबसे पहले ये IR सेंसर इसके अंदर डालेंगे दोस्तों, नहीं तो हमारा ये बोर्ड अच्छी तरह
उसमें लग नहीं पाएगा। जैसे कि आपको पता है निकालते समय हमको इसको थोड़ा सा पीछे की तरफ प्रेस करना पड़ा था, तो ऐसे ही लगाते समय भी इसको थोड़ा सा हल्का सा पीछे की तरफ प्रेस करेंगे ताकि हमारा बोर्ड आसानी से इसके अंदर इंसर्ट हो जाए। अब बाकी के स्क्रूज के लगा देते हैं। तो साथियों इस सॉकेट को निकालेंगे और इसकी जगह लगाएंगे हम ये टाइप सी वाला पोर्ट। तो इसको लगाने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, इसको निकालते हैं। पहले सोल्डरिंग फ्लक्स लेंगे क्योंकि इसे डिसोल्ड करना है, तो इसके चारों तरफ हम ये पेस्ट लगा देंगे दोस्तों। उसके बाद हाई वाटेज का आयरन लेंगे, 35 वाट का आयरन लिया, 30-35 वाट का आयरन लिया और इस सॉकेट को करेंगे दोस्तों ओवर हीट ताकि हमारी सॉकेट निकल जाए। एसएमडी मशीन से निकालने में क्या होता है दोस्तों, ये सॉकेट वगैरह जलने के चांसेस हो जाते हैं। उसके लिए फिर एक लंबा प्रोसीजर है, इसके चारों तरफ शील्डिंग लगाओ एल्युमिनियम की, तब करो। उससे जल्दी क्या है, हम इसमें सॉकेट को बाहर निकाल लेंगे। देखिए दोस्तों सॉकेट बाहर आ गई। अब इसको थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं और फिर इसके पॉइंट्स को हम डिसोल्डरिंग वायर से करेंगे बाहर। देख रहे हैं ना किस प्रकार से हमने इसको डिसोल्ड किया है। तो ये भी दोस्तों एक तरह से आपको मैंने बता दिया है कैसे अपनी सॉकेट निकालनी है। और डिसोल्डरिंग वायर लेता हूँ फिर इसको करता हूँ डिसोल्ड। ये डिसोल्डरिंग वायर ली, थोड़ी सी फ्लक्स लगाई, सोल्डरिंग आयरन लिया और दोस्तों इस पूरे के पूरे पॉइंट्स को करेंगे फ्री। देख रहे हैं अब हमारे चारों सॉकेट फ्री हो चुके हैं, लेकिन जितनी हमें ज़रूरत है उतना ही करना है। अब इसको करता हूँ मैं क्लीन। ये हो गया साफ़ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों हमें सिर्फ यही दोनों छेद क्लियर चाहिए थे। ये क्लियर हो या ना हो, क्योंकि हम जो सॉकेट लगानी है वो सिर्फ 2 पॉइंट्स पर लगेगी। अब क्या करना है दोस्तों, इस टाइप सी सॉकेट के अंदर लगा लेना है आपको ये चार्जिंग पिन। इसके अंदर लगा लेनी है। ये क्यों लगा लेनी है, ताकि हमारा सोल्डर जब हम सोल्डरिंग करें तो बह के इसके अंदर ना चला जाए। अब दोस्तों एक काम क्या करना है आपने, ये पॉजिटिव है, ये वाली पिन पॉजिटिव और ये वाली है नेगेटिव, यानी ये पॉजिटिव और ये है नेगेटिव। तो अपनी पॉजिटिव पिन जब हम सॉकेट लगाएंगे तो दोस्तों ये वाली पॉजिटिव पिन इसके अंदर आ जाएगी। तो हमें क्या करना है, यहाँ से थोड़ा सा कट मारना है ताकि हमारा पॉजिटिव वाला पॉइंट शॉर्ट ना हो जाए दोस्तों। तो एक बार मैं इसको कट कर लेता हूँ, आपने भी कट कर लेना है। आयरन वगैरह से या ब्लेड से भी आप कर सकते हो, मैं फ़िलहाल पेचकस से ही कर रहा हूँ। ये दोस्तों हो गया डिस्कनेक्ट, ठीक है। देख लेंगे ध्यान से। देखिए दोस्तों क्लीन हो चुका है। अब निकालते हैं इसको बाहर। अभी देखिए, अब अपना सॉकेट लेंगे और इसके अंदर देखिए बहुत ही ध्यान से देखेंगे। इन पिनों को दोस्तों थोड़ा सा ऊपर की तरफ मोड़ देंगे, क्योंकि ज़्यादा नहीं मोड़ना दोस्तों, नहीं है हमारी ये पिन टूट भी सकती है, बहुत नाजुक पिन होती है ये। इस प्रकार इसको मोड़ लिया, ऐसे सीधी हो गई। अब ये जो पिन है ये वाली, क्योंकि ये हमारी पीसीबी के अंदर लगने वाली है, तो इनको दोस्तों इस पिन के इन छेदों के हिसाब से इसको मोड़ लेना हमें अंदर की तरफ। तो ये ली मैंने पिन और ये देखिए बहुत ही ध्यान से देखेंगे दोस्तों। थोड़ा सा मैंने इसको ऐसे किया स्लाइड और थोड़ा सा इसको करूँगा ऊपर से पकड़ के, ताकि हमारे इस पीसीबी के हिसाब से ये सेट हो जाए। अब देखिए, अब इसको ऐसे लेंगे और देखिए दोनों पिनें मिल चुकी हैं, देख रहे हैं। और इसको करेंगे इसके अंदर इंसर्ट। ये लग गई, इसकी 2 पिनें तो ये लग गई दोस्तों, 2 पिनें यहाँ आ गई। तो एक और ये 2, यहाँ पे भी 2 पॉइंट हमें खरोच के बना लेने हैं ताकि हमारी सोल्डरिंग से 4 पॉइंट बन जाएँ। 4 पॉइंट बनने से क्या होगा दोस्तों, हमारी जो है ना सॉकेट जल्दी से टूटेगी नहीं। आप देखिए, अब इसके अंदर मैं ये यहाँ पे खुरच के 4 पॉइंट बना रहा हूँ। 1 2 ये हो गए और 1 पॉइंट यहाँ, जो किसी बॉडी जो है ना इसकी बॉडी के साथ हम सोल्डर कर देंगे। हो गया दोस्तों। अब लेंगे सोल्डरिंग फ्लक्स यहाँ लगाएंगे, पूरी बोर्ड पे लगा दिया। और ये अपनी सॉकेट ली दोस्तों, सॉकेट अंदर की जहाँ जहाँ हमें सोल्डरिंग करनी है उन सारे पॉइंट पर लगाने के बाद इसको किया अंदर, ये सॉकेट को किया इसके साथ एडजस्ट। और ये देखिए अब मैं दोस्तों इसको कपड़े के माध्यम से पकड़ूंगा, कपड़े की सहायता से इससे पकड़ूंगा हाथ से। और देखिए ऐसे बहुत ही ध्यान से देखेंगे। हम करेंगे दोस्तों इसकी आगे वाली पिनों पर सोल्डरिंग। सोल्डर को अंदर भरने देंगे दोस्तों, पार जाने देंगे सोल्डर। हो गया, ये हमारी दोनों पिनों पर सोल्डरिंग हो गई। अब दोस्तों एक कॉर्नर वाली पिनों पर सोल्डरिंग करेंगे। सोल्डर लिया और पेस्ट ली और ये देखिए इस प्रकार से आपने सोल्डरिंग हो गई दोस्तों, देख रहे हैं। फिर फ्लक्स ली और इस साइड सोल्डरिंग कर देंगे। ये हमारे दोस्तों 4 पॉइंट बन गए। ये हमें ग्राउंड करना है इसके साथ और यहाँ से पॉजिटिव की वायर उठानी है और इस वाले पॉइंट पे लगा लेना है।
ये 1 नंबर पिन के साथ इसको लगाएंगे हम। ये दोस्तों एक रेड कलर की तार ली और अपने प्लस वाले पॉइंट पर इसको हम लगाएंगे इस प्रकार से। पहले हल्का सा सोल्डर किया तार पे और अब इसके साथ करेंगे सोल्डरिंग। ये सोल्डरिंग हो गई। सोल्डरिंग करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा इसकी पीवीसी को खींचेंगे इसके अंदर, तो हमारी पीवीसी वहाँ तक पहुँच गई। अब यहाँ से तार को लेंगे और इसके 1 नंबर वाले पॉइंट पर हम इसको सोल्डर कर देते हैं। अब दोस्तों दूसरी वाली पिन को करना है ग्राउंड। ग्राउंड के लिए सिर्फ मैं ऐसे वायर ले लेता हूँ, इसको करेंगे साफ़ और ये इसके अंदर इंसर्ट किया, इसको घुमाया इसके अंदर और किया सोल्डर, और इसके साथ कर देंगे दोस्तों हम ग्राउंड। ये हमारी सॉकेट का काम पूरा होगा और इस वायर को कर देंगे दोस्तों कट। अब इसको सेट में लगा के कर लेते हैं टेस्ट। ये ले आया दोस्तों अपना चार्जिंग पिन और ये अपना सॉकेट में इसको लगाया और यहाँ देखेंगे ध्यान से, लाइट आ गई दोस्तों हमारी और हमारा सेट भी हो चुका है ऑन, देख रहे हैं आप। तो ठीक है दोस्तों, इस प्रकार ये हो गया। लेकिन दोस्तों अब ये लगभग हमारा सेट फाइनल फिट होने पे है, तो मैं आपको एक चीज़ और बताने वाला हूँ, बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जैसा कि मैं बताया इस सेट यूएस जाएगा, बिना बैटरी के जाएगा। तो उसके लिए क्या करना है दोस्तों, जैसे ही हम देखिए इसमें लगाएंगे ना, सेट तो ऑन हो जाएगा, लेकिन जैसे ही वॉल्यूम खोलेंगे हमारा सेट ऑन हो जाएगा, लेकिन वॉल्यूम फुल करने पर फटेगी आवाज़। तो उसके लिए क्या है दोस्तों, हमें एक मॉडिफिकेशन करना है। देखिए ध्यान से देखिए पहले, बारह 13 वॉल्यूम तक तो ठीक है, उससे ज़्यादा पे जाती ही फट रही है आवाज़। तो उसका उपाय ये है दोस्तों, हमें क्या करना है, बैटरी की जगह यहाँ से, क्योंकि आगे हमें 5 वोल्ट देनी है, इस सेट के अंदर क्या है 5 वोल्ट जानी है ना, तो यहाँ पर हम डायरेक्ट 5 वोल्ट देंगे, जो कि हमें 5 वोल्ट यहाँ मिल रही है। लेकिन दोस्तों उसके लिए यूज़ करनी है हमें थोड़ी सी हैवी और मोटी तारें, ताकि हमें करंट जो है प्रॉपर मिले, मतलब एम्पेयर प्रॉपर मिले। तो उसके लिए मैंने एक वायर बना ली है, इसमें रेड प्लस और ब्लैक है माइनस, और ये दोस्तों थोड़ी मोटी तार है, इसको यहाँ लगाया, ठीक है, और इसको डायरेक्ट ग्राउंड और चार्जिंग वाले पोर्ट पे हम इसको लगा देना है। तो हमें क्या होगा दोस्तों, प्रॉपर करंट मिल जाएगा, ठीक है। और इसके बाद हमारा सेट हो जाएगा दोस्तों कंप्लीट। इसको पॉजिटिव और इसको बनाता हूँ नेगेटिव, यानी बॉडी के साथ यहाँ लगा देता हूँ। तो इतना इसको कट किया यहाँ से और इसको किया यहाँ से कट, दोनों पॉइंटों को छीलेंगे। जब दोस्तों जैसे कि यहाँ तो अमेरिका वाला मामला था, यूएस वाला मामला था कि बैटरी के बिना ही चलाना है। अगर आपके सेट में बैटरी लगी भी रहे और आप अडेप्टर लगा के चलाते रहें, मतलब चार्जर लगा के चलाते रहें, तो आपको कोई ऐसी विशेष दिक्कत होगी नहीं। आप देखिए यहाँ से इसको लगा देते हैं ग्राउंड, यहाँ से मिलेगी हमें नेगेटिव और यहाँ लगा देंगे पॉजिटिव। दोस्तों अगर सारेगामा कारवा में किसी भी प्रकार की ख़राबी हो तो आप मेरे से रिपेयरिंग के लिए मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, और अनेकों वीडियो मेरे चैनल पर हैं, अगर उन्हें जाकर देखेंगे तो आपका भी ज्ञानवर्धन होगा और मुझे भी खुशी होगी दोस्तों, जो मैं मेहनत कर रहा हूँ वो आप सबके काम आ रही है। इस प्रकार दोस्तों ये सेट हो चुका है फाइनल। अब मैं यहाँ इसको लगा कर देखिए, अब ये यहाँ लगाएंगे ना तो ये चलेगा नहीं, क्यों, क्योंकि सॉकेट तो हमारी माइक्रो है। तो इसके लिए हमें इसको घिसना पड़ेगा, थोड़ा सा रेती से मैं इसको घिस लेता हूँ। गोल राउंड फाइल ले लेनी है और देखिए इसको इस साइड और इस साइड दोनों साइड पे इस प्रकार से ऐसे करना है। देखिए पूरी शेप बन गई, और ऐसे ही यहाँ करेंगे दोस्तों। और अपना ये चार्जिंग सॉकेट इसमें लगा कर देख लेते हैं। ये चार्जिंग सॉकेट है ना हमारा, इसको मैं लगा के देखता हूँ, ये लगभग इसके अंदर जा रहा है। तो अपना ये बोर्ड लगा के अब टेस्ट कर लेते हैं दोस्तों। ये बोर्ड लिया मैंने, देखते हैं हमारा बोर्ड की फिटिंग प्रॉपर हो रही है या नहीं। देखिए दोस्तों बिल्कुल एक ही बार में सॉकेट फिट हो गई है ना। यही है दोस्तों, करते करते अभ्यास हो गया है हमें, तो हम भी टेढ़े मेढ़े काम ज़्यादा करने में हमें मज़ा भी आता है। कराता हूँ इसको टेस्ट। और अभी एक पॉइंट और है दोस्तों, जाइएगा नहीं, अभी एक पॉइंट और है। देखिए चालू किया, ऑन किया, और देखिए देख रहे हैं ना, वो
जो फटने वाली चीज़ थी, जो आवाज़ फटने वाली चीज़ थी वो कम हो गई। लेकिन उसके बाद भी दोस्तों हम यहाँ पर लगाएंगे एक कैपेसिटर लगाएंगे 1000 mFD 16 वोल्ट, ताकि हमें इन फ्यूचर कोई दिक्कत ना हो। ये देखिए ये कैपेसिटर मैंने लिया, यहाँ एक कैपेसिटर हम लगा देते हैं इस प्रकार से दोस्तों, प्लस और माइनस, और इसको देंगे यहाँ पे चिपका देंगे दोस्तों। ये देखिए ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, ये लगाया मैंने नेगेटिव, नेगेटिव लग गया, और यहाँ से लगाएंगे पॉजिटिव, इसके साथ थोड़ा बैंड करके इस पॉइंट पे लगा सकते हैं और इस डायोड पर भी लगा सकते हैं दोस्तों, जैसे भी आपको ठीक लगे। मैं यहाँ पॉइंट पर लगाता हूँ दोस्तों, डायोड पर नहीं लगाते। देखिए ना दोस्तों, अभी कस्टमर का फ़ोन भी आ गया था बीच में, इसके होते होते ही इस प्रकार ये हमारा फ़िल्टर इसके साथ लग चुका है। ये समझ लो दोस्तों एक तरह से हमने छोटी सी बैटरी वाला बैटरी लगा दी एक तरीके से, क्योंकि ये इसको बूस्ट करता रहेगा। जो बक कन्वर्टर की जगह जो भी इससे लॉसेस था वो ये पूरा कर देगा। तो इसको मैं क्या है दोस्तों, एक मैक्सो बॉन्ड लगा के इसको चिपका देता हूँ। थोड़ी सी मैक्सो बॉन्ड यहाँ लगाऊंगा। साथियों थोड़ा सेफ्टी पर्पज़ से मैं इसके अंदर एक 5.6 वोल्ट का ज़ीनर भी लगा देता हूँ। अगर बाई चांस गलती से हमारा अडेप्टर शॉर्ट हो जाए तो हमारे सेट को कोई नुकसान ना हो। यहाँ प्लस और ये माइनस, यानी 5.6 वोल्ट का ज़ीनर इन दोनों तारों पर, यानी इन दोनों तारों के बीच में मैं लगा रहा हूँ। कुछ भी अगर ऐसी घटना घटती है कि हमें वोल्टेज ज़्यादा मिल जाए तो हमारा ज़ीनर शॉर्ट हो जाएगा, बाकी हमारा सेट हो जाएगा सेफ़। तो इसको भी कट करेंगे दोस्तों यहाँ से, और इस पॉइंट के साथ लगा देते हैं। और इस प्रकार से हमारा ये सारेगामा कारवां पंजाबी हो गया दोस्तों रिपेयर। और इसके पेज लगा के फिर मैं आपको चला के दिखाता हूँ दोस्तों। इसका लग गए पेज और इसके लगाए बैक साइड में। और इस कंडीशन में दोस्तों ये लाइट नहीं जलेगी, क्योंकि हमने जो इसको बाईपास किया ना, उसके माध्यम से सेट ये समझ रहा है कि बैटरी चार्ज हो चुकी है फुल, और उस कंडीशन में इसकी लाइट को कर दिया उसने कट, यानी बंद कर दिया। जब बैटरी लगा देंगे उस टाइम ये ऑन होगी। अब देखिए सेट हमारा ऑन हो गया, यहाँ सारेगामा कारवां पे लाइट आ गई, और यहाँ पे आगे हैं बाकी दियां गल्लां छड्डो, दिल साफ होना चाहिए। चार्जर निकाल दिया और दोबारा लगाते हैं चार्जर, देखते हैं ऑन होता है नहीं होता। ठीक है दोस्तों, देखिए कुछ भी मारो अब बंद भी नहीं होगा। तो दोस्तों इस प्रकार आपने देखा कि सारेगामा कारवां पंजाबी के अंदर, जो कि कंपनी से भी सेट रिफ्यूज़ हो गया था, मतलब रिपेयर नहीं किया था कंपनी वालों ने भी, और जो क्लाइंट हैं, कस्टमर हैं, जो कस्टमर नहीं कहूँगा दोस्तों, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने जब ये सेट भेजा वो कहने लगे सर कंपनी वालों ने मेरा फ़ोन तक उठाना बंद कर दिया। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर आपको सीखने के लिए कुछ मिला है और इसी परेशानी से आप जूझ रहे हैं, सारेगामा कारवां किसी भी प्रकार के हो, तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूँगा। तो साथियों मिलते हैं इसी प्रकार की और नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।